आप होते ना तो आप भी बोलते यार क्या व्यू है। एंड पता है मैं कहाँ जा रही हूँ? अपने ससुराल, वो भी मुंबई, बनारस टू मुंबई, बनारसी गर्ल टू मुंबई गर्ल। और व्यू तो थोड़ी बात करना उसका, मैं तो फुल इंजॉय कर रही हूँ। अगर आपको भी व्यू इंजॉय करना है तो बारिश के टाइम में कहीं जाना। मुझे लगता है 1-2 टनल्स और आएंगे